गुड न्यूज टुडे नई उम्मीद जगाने वाला हिंदी न्यूज चैनल So it will be, and it will be distributed to people. And I would like to thank our neighboring countries and also ask our neighboring countries and international community to not stop their humanitarian assistance to Afghanistan. I would like to assure the international community that and I would like to ask them to help us to rebuild Afghanistan. At its best condition, it will take time to receive their humanitarian assistance. Will be received in Afghanistan, and the business and trade will start slowly. A situation will get better, and we do our best that the situation get back to normal slowly. Also, the currency rate, and regards to the currency rate, the rate of the Afghani is stable, and we start to operate that channel as well, so people will transfer money and receive money from overseas. Of the people. Hopefully, मालूम है वहाँ पर पिछले सात दिन से जो लड़ाई हो रही है काफी कमी चीजों की हो रही थी, चाहे खाने की चीजें हो, दवाइयाँ हो, उनको बहुत जल्द जो है पंजशीर तक पहुँचाया जाएगा। गजीउल्लाह मुजाहिद का ये भी कहना है कि जो पिछले दिनों से जब से लड़ाई चल रही है अफगानिस्तान में, कई सारे लुटेरे चोर जो है वो स्थिति का फायदा उठा रहे हैं अफगानिस्तान की हालात का, उनको पकड़ा जा रहा है। 350 लोगों को गिरफ्तार किया गया है जो डाटाजनी कर रहे थे अफगानिस्तान के अलग अलग इलाकों में, खासतौर से काबुल में, और उनके खिलाफ जो है उनके खिलाफ कानून के हिसाब से कार्रवाई होगी। उनका साथ ये भी कहना है कि जो रेजिस्टेंस फ्रंट था, जो नेशनल रेजिस्टेंस फ्रंट पंजशीर में था, उनको पहले मौका दिया गया था बातचीत और विचार विमर्श के लिए, लेकिन उन्होंने ऐसी बातें सामने रखी जो तालिबान के काबिल कबूल नहीं था, इसलिए जो है बातचीत की फिर कोई गुंजाइश नहीं बची थी नेशनल रेजिस्टेंस फ्रंट के साथ। और यही कारण है कि हमने जो है वहां पर फिर जो है ताकत से कब्जा जमाया है। उनका कहना है कि जितने भी पंजशीर के लोग हैं या फिर जो सरकारी लोग हैं वो काम पर लौटे, उनके साथ किसी तरह का बुरा बर्ताव जो है तालिबान की तरफ से पंजशीर में नहीं किया जाएगा। लोगों को भी कहा गया है कि अगर घरों से कोई लोग बाहर निकले हैं सुरक्षा कारणों से पहाड़ों में गए हैं, वो भी अपने अपने घरों को वापस लौटे। پنچیر علماء کرام او جهادی قمندانان دا د مخسر آهنگ دی او دا عملیات هم د دوی په مټ باندې په مخ لاړ هغه ځینی اشخاص سی هغه جنگ تلمن وهلا او هغه پتنا وخته هغه اوس لپاره نادرکه دی هڅه دا روانه ده که اوس هم هغوی عادي ژوند ته راوګرځي افغانستان د هغو کور ده زموږ له خوا نه ستونزه نشته ورته خو باید نور د دغه شر اچونې نه لاس واخلي دا یې شرط ده که په دې شرط هغوی راشي دا یې هیواد ده او کله هوا د وته لوي ام احتمال دی ولر یو راپور موږ تر لاسه کړ خو تایید سوی ډیر دقیق نه ده زبلا مجاہد کا کہنا ہے کہ اب جو ہے اب کوئی بات نہیں رہی ہے کہ جو احمد مسعود کی طرف سے کہا جا رہا ہے کہ یدھ ورام کیا جائے یا سیز فائر کیا جائے، کیونکہ اب تو لڑائی ختم ہو گئی ہے، اب تو طالبان کی جو ہے کنٹرول پنشیر پہ آ چکا ہے، اب وہاں پر یدھ ورام کی نہ ہی ضرورت ہے اور نہ ہی کوئی یدھ اور ہونے والا ہے۔ اب کوئی لڑائی جو ہے وہ پوری طرح سے ختم ہو گئی ہے، قبضہ جو ہے پنشیر پر طالبان کا ہو گیا ہے، وہاں پر ایک بھی گولی نہیں چلے گی۔ کچھ دیر پہلے جو ہے ذبیح اللہ مجاہد نے یہ بھی کہا ہے کہ انہوں نے اپنے لڑاکوں کو صاف کر دیا ہے کہ کوئی بھی جو ہے جشن کے لیے ہوا میں فائرنگ نہیں کریں گے، اور آپ اب آنے والے دنوں میں کبھی بھی اور کہیں بھی کوئی گولی نہیں سنیں گے۔ یہ جو اسلامک امارات افغانستان کی پراپرٹی کا نقصان ہے،
हमारे जो हथियार है उनका नुकसान है, इसलिए हमने सभी लड़ाकों से कहा है कि वो कोई जश्न ना मनाएं। हवाई फायरिंग जो है वो पूरी तरह से अफगानिस्तान में बंद कर दी गई है, यहाँ तक कि कमांडरों को कहा गया है कि अगर कोई लड़ाकू हवा में फायरिंग करे तो उसका हथियार जो है वो लिया जाए और उसके खिलाफ कार्रवाई की जाए। तो जाहिर है कि ये जो ये उस हादसे के बाद तालिबान ने फैसला लिया है, जहां पर पिछले दिनों जब किसी में कुछ है दो लोगों की गोलीबारी से मौत हो गई थी और 12 लोग जो है घायल हो गए थे काबुल में। اگر دیم فتح پو نهایی که دو سر باید چلا بیت اخبال و قلو لیگوگان تا گرزی او ده هواد پو زیرمو که بزخیره کیگی او ده هواد ده دفاع لپاره با ده کنج کنج ده افغانستان ده دفاع لپاره با خارزی نفسه بکنی چه شما رسیم خطیار وغیره سه नॉर्दर्न अलायंस के या फिर जो बागी वहां पर थे वो हमने कब्जे में लिए हैं, उनको जो है उनको अब सुरक्षित हाथों में आ गए हैं, उनका कोई गलत इस्तेमाल ना करें इसलिए उन्हें हमने लिया है। और वहां पर भी हमने लोगों से कहा है कि जो सरकारी अगर उनके पास कोई हथियार हो या कोई चीज हो तो वो जो है तालिबान को सौंपे, तालिबान की सरकार को वापस सौंपे, चाहे वो पंजशीर हो या फिर अफगानिस्तान के जो दूसरे इलाके हैं वो आदेश भी जो है तालिबान की तरफ से पहले ही दिया गया। اول خدا سے حکومت جوړې دن کې د موږ په طریقه صبر وکړي، حکومت اعلان سی بیا به معلوم سی حکومت به څه بڼه لري، څه رقم به منځ ته راځي. او دا یو خبره بل هم باید په نظر کې ونیسو چې حکومت به کیدای سی دا یو وړاندوینه ده چې سرپرستی شکل باندې خپل کار په مخه بوځي فعلا لپاره، د دې لپاره چې د تغیراتو د بیرته اصلاحاتو د هر څه لپاره ګنجایش په کې پاتې وي، کیدای سی داسې یو حالت منځ ته راشي او خو دا به وروسته له اعلان نه انشاءالله موږ تاسو ته معلومیږي. او अफगानिस्तान में नई सरकार का ऐलान बहुत जल्द किया जाएगा। कुछ चीजों के कारण जो है ये सरकार का गठन जो है वो रुक गया था। दरअसल हम चाहते थे कि काबुल एयरपोर्ट पूरी तरह से फंक्शनल हो, वहीं पर जो है लोगों का आना जाना है वो भी अल्हम्दुलिल्लाह हो गया है। वो अब काबुल एयरपोर्ट की परवाजें उड़ रही हैं, जहाज उड़ रहे, साथ ही साथ पंजशीर भी अब पूरी तरह से पूरे अफगानिस्तान पर तालिबान का जो है कंट्रोल अब है। और काबुल में कुछ मेहमानों को आना भी होगा तो आप जहाज जुड़ रहे हैं, तो बहुत जल्द जो है अफगानिस्तान की नई सरकार की घोषणा की जाएगी, उसके जो कवायद और जो उसके बाकी सब चीजें हैं वो पूरी तरह से सब पूरा कर दिया गया है और बहुत जल्द जो है अफगानिस्तान में तालिबान की सरकार बनेगी। تشکر. من محمد اسلام بینوش هستم، خبرنگار تلویزیون تمدن. شما در مورد اعلام حکومت جدید تاریخ مشخص نکرد. तो तालिबान ने आखिरी किला यानी पंजशीर को फतेह कर लेने का दावा किया है। सबूत के तौर पर तालिबान ने पंजशीर में गवर्नर हाउस के बाहर तालिबानी झंडा लहराने की तस्वीरें जारी की हैं। वहीं तालिबान ने यह भी दावा किया कि पंजशीर में रेजिस्टेंस फोर्स का चीफ कमांडर मारा गया है। दूसरी तरफ अहमद मसूद की रेजिस्टेंस फोर्स ने तालिबानी दावों को खारिज किया है। उसके मुताबिक पंजशीर में अब भी उसका कब्जा है। पंजशीर से आ रही तस्वीरें और तालिबान के दावों के बीच रेजिस्टेंस फ्रंट के इनकार से पंजशीर की लड़ाई सनसनीखेज मोड़ पर पहुंच गई है। तालिबान ने पंजशीर कब्जे का दावा करते हुए एक के बाद एक कई तस्वीरें जारी की। इनमें से एक तस्वीर पंजशीर के गवर्नर ऑफिस के बाहर लहरा रहे तालिबानी झंडे की है। दूसरी तस्वीर पंजशीर के गवर्नर ऑफिस के बाहर खड़े तालिबानी लड़ाकों की है। इन दोनों तस्वीरों से तालिबान ये बताने की कोशिश कर रहा है कि वो पंजशीर में न सिर्फ दाखिल हुआ बल्कि उससे बीचों बीच मौजूद है और ये उसकी तरफ से जारी किया गया पंजशीर पर जीत का सबूत है। तीसरी तस्वीर रेजिस्टेंस फ्रंट के चीफ कमांडर सालेह मोहम्मद की है। तालिबान का दावा है कि सालेह मोहम्मद भी तालिबान से लड़ाई में मारा गया है।
एक तरफ तालिबान के ये दावे हैं जिनमें पंजशीर पर पूरा कब्जा जमा लेने की बात कही जा रही है। तो दूसरी तरफ आज तक से बातचीत में अमरुल्ला सालेह के करीबी सहयोगी ने कहा कि तालिबान के दावे झूठे हैं। उनके मुताबिक रेजिस्टेंस फोर्स पहाड़ों पर डटी हुई है और अपनी रक्षा की लड़ाई लड़ रही है। उन्होंने ये सनसनीखेज आरोप भी लगाया कि रेजिस्टेंस फोर्स के खिलाफ पाकिस्तानी हेलीकॉप्टरों ने तालिबान को उसके ऑपरेशन में मदद की है। रेजिस्टेंस फोर्स के इस दावे को तालिबान खारिज कर रहा है। उसने अहमद मसूद की ओर से सीज फायर और बातचीत की पेशकश को भी ठुकरा दिया है। एक तालिबानी प्रवक्ता के मुताबिक अहमद मसूद ने शांति के उनके प्रस्ताव को ठुकरा दिया था। इसके बाद उनसे बातचीत के लिए हमारे पास बचा ही क्या है। इस बीच तालिबान के प्रवक्ता जबीउल्लाह मुजाहिद ने पंजशीर पर कब्जे के बाद कई बड़े दावे किए। मुजाहिद ने कहा, हमारी आखिरी कोशिश कामयाब रही और पंजशीर का पूरा सूबा हमने जीत लिया। उनके मुताबिक पंजशीर में रेजिस्टेंस फोर्स के कई लड़ाके मारे गए और बाकी भाग गए। तीसरी बात उन्होंने ये कही कि पंजशीर के पीड़ित और सम्मानित लोगों को हमने बंधन और बुराई से छुड़ाया है। हम सब भाई हैं और उनके साथ किसी तरह का कोई भेदभाव नहीं होगा। तालिबानी दावे और रेजिस्टेंस फोर्स के इनकार के बीच अहमद मसूद और अमीरुल्लाह साले अंडरग्राउंड हैं। मसूद ताजिकिस्तान में हैं और साले किसी अज्ञात ठिकाने पर हैं। मसूद के करीबी सहयोगी और नेशनल रेजिस्टेंस फोर्स के प्रवक्ता फहीम दश्ती कल ही मारे जा चुके हैं। वहीं तालिबान से लड़ाई में अहमद मसूद के चचेरे भाई जनरल अब्दुल वादूद भी अपनी जान गंवा चुके हैं। आज तक ब्यूरो रुकेंगे यहाँ एक छोटे से ब्रेक के लिए। फौरन होंगे हाजिर कुछ और खबरों के साथ, टिकते रहिए आज। तो पंजशीर पर तालिबान के कब्जे का पुख्ता तौर पर एक प्रेस कॉन्फ्रेंस के जरिए दावा किया गया है। तालिबान के प्रवक्ता ने कहा है कि पंजशीर पर पूरी तरीके से उनका कब्जा हो चुका है। पंजशीर के लोगों के साथ भेदभाव नहीं किया जाएगा और साथ ही सारे दुश्मन मार गिराए गए हैं, इस तरह का दावा भी तालिबान की ओर से। फिलहाल वक्त एक छोटे से ब्रेक का हो चला है, बने रहिए हमारे साथ, टिकते रहिए आज तक।